एक तरफ चला लो भाई, लेफ्ट लेन में एक तरफ चला लो यार, देख के। अरे अब कौन बहस करे भाई इनसे। अब क्या ना, ऐसे लोगों से बहस करने में भी कोई सेंस नहीं। बाकी आप तो व्लॉग एंजॉय करो। व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, बिकॉज यहाँ से फिर थोड़े बहुत रिएक्शन कैप्चर करने चलेंगे, हाईवे पर भी चलेंगे। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। भाई यार ये तो एक्सट्रीम लाउड चीज है, बिकॉज एरो फिर भी एक बार सूदिंग था, ये वैसे फटता वगैरह नहीं है बट काफी बेसी एंड लाउड है, मतलब हद से ज्यादा ये लाउड रहने वाला है। चलते हैं, थोड़े रिएक्शंस भी कैप्चर करते हैं, थोड़ा राइड भी करके आएंगे। थोड़ी देखो गाइस